नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube चैनल @PK Pets Lover में स्वागत है। तो ये पर्सनली उन भाइयों के लिए ये ब्लॉग है, क्योंकि कई भाई की रिक्वायरमेंट थी कि भैया हमको गोल्डन रेट्रीवर का बच्चा चाहिए। तो हमारे पास गोल्डन रेट्रीवर के 4 पप्पी आ चुके हैं। बहुत ही सुपर क्वालिटी के पप्पी हैं और टोटल पप्पी इम्पोर्ट लाइन के बच्चे हैं। देख सकते हैं आप किस क्वालिटी के बच्चे हैं। और पप्पी के सारे बच्चों की फर्स्ट वैक्सीनेशन हो चुकी है और सारे बच्चे डिवॉर्मिंग हो चुकी है। अगर लोकेशन की बात की जाए तो लोकेशन है मेरी यूपी में ज़िला पड़ता है एटा। तो कांटेक्ट कर सकते हैं, जिस भाई की रिक्वायरमेंट हो तो ब्लॉग अपलोड कर दिया जाएगा आज, जिस भी भाई को चाहिए किसी को। तो देख सकते हैं आप क्वालिटी अपने हिसाब से किस क्वालिटी के बच्चे हैं। टोटली पप्पी इम्पोर्ट लाइन के पप्पी हैं। और रेट की बात करी जाए तो रेट भाई बच्चे का, एक बच्चे का रेट की बात की जाए तो 15,000 प्लस रेट रहेगा। और जो भी रेट होगा बता दिया जाएगा आपको क्या रेट है, लेकिन अनुमानित आपको बता दिया गया है कि 15,000 प्लस रहेगा। बहुत ही सुपर और धुपर क्वालिटी के बच्चे हैं। अगर किसी भाई की रिक्वायरमेंट हो कि भाई मदर और फादर दिखाइए तो पर्सनली उनके लिए वीडियो डाल दी जाएगी। इस ब्लॉग में इसीलिए नहीं डाली गई क्योंकि ब्लॉग थोड़ा ज़्यादा बड़ा हो जाता, इसीलिए इस ब्लॉग में नहीं ऐड की गई है मदर फादर की वीडियो। एकदम सुपर क्वालिटी के बच्चे हैं और दिख रहे होंगे आपको किस क्वालिटी के बच्चे हैं। और डिवोरिंग की बात करें तो डिवोरिंग हमने इनकी पप्पी डीपी जो आता है उसका डॉन्टम प्लस का, उससे हमने डिवॉर्मिंग कर दी है। और पप्पी की हमेशा डिवॉर्मिंग सिरप से ही करनी चाहिए, ना कि टैबलेट से। टैबलेट से डिवॉर्मिंग हमेशा बड़े बच्चों की जाती है। लगभग मान के चलिए 6 महीने प्लस हो जाता है, उसकी डिवॉर्मिंग टैबलेट से की जाती है बड़ी ब्रीड में। छोटी ब्रीड में हमेशा पप्पी की डिवॉर्मिंग उससे ही करनी चाहिए। पप्पी स्टार्टर जो होता है सिरप, उससे करनी चाहिए। क्वालिटी एक नंबर है बच्चों की। लोकेशन आप लोगों को बताई दी है। और हमारे पास सिडजू के बच्चे हो चुके हैं। सिडजू के अभी हमारे पास 8 और 10 बच्चे हो चुके हैं हमारे पास। 3 फीमेल के बच्चे हैं, उसमें से 2 फीमेल ने 4 दिए हैं और 1 फीमेल ने 2 फीमेल दी हैं। और उनमें अगर बात करें तो उसमें से 2 फीमेल हैं, उनमें से एक ने 4 मेल दिए हैं और एक ने 4 फीमेल दी हैं। अच्छे बच्चे हैं, उनको भी ब्लॉग मैंने अपलोड कर दिया है। अगर सिडजू की रिक्वायरमेंट है किसी भाई की तो परचेज कर सकता है वहाँ से। और रोड व्हीलर की ब्लॉग डालेंगे हम। रोड व्हीलर के भी हमारे पास बच्चे होने वाले हैं, लगभग 15 से 20 दिन में हो जाएंगे। 40 दिन की प्रेग्नेंट फीमेल हो गई हमारी। और जर्मन का मैंने ब्लॉग डाल दिया है, कई भाई की रिक्वायरमेंट थी जर्मन की, तो जर्मन के हमारे पास 10 दिन में बच्चे हो जाएंगे। और फीमेल एक आ चुकी है हमारे पास जर्मन की, जिसका मैंने ब्लॉग डाल दिया है। उसकी अगर हम एज की बात करें तो वो 4 महीने की फीमेल है। उसकी भी हमारे कंप्लीट कर चुके हैं वैक्सीनेशन और डिवॉर्मिंग। अगर किसी भाई की रिक्वायरमेंट हो जर्मन को लेके तो जर्मन के भी पप्पी होने वाले हैं हमारे पास। और फीमेल चाहिए किसी को तो फीमेल ही हमारे पास अवेलेबल है अभी। और लोकेशन मैंने आप लोगों को बताई दी है। और अगर आपको लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और शेयर करें वीडियो। और कोई भी समस्या है वीडियो से रिलेटेड तो कांटेक्ट कर सकते हैं। कांटेक्ट नंबर है मेरा 9548596045। और अगर किसी भाई को होम डिलीवरी चाहिए तो होम डिलीवरी अवेलेबल है। उसमें आपको टोकन करना होगा और जहां आप डिलीवरी एड्रेस देंगे वहां फुल पेमेंट करना होगा। हाफ पेमेंट पहले ही कर दिया जाएगा आपका, क्योंकि हमें भी भाई आने जाने में दिक्कत होती है, तो हाफ पेमेंट पहले करना होगा। कई बार ये होता है कि हमारा डिलीवरी बॉय लेके पहुंच जाता है लेकिन वहाँ पर पार्टी नहीं मिलती है या फिर मना कर दिया जाता है, तो ऐसा गलत है ये चीज़। तो मिलते हैं फिर अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए धन्यवाद और नमस्कार।